रेगिस्तान की तपती रेत में एक थका हुआ किसान भटक रहा होता है। तभी एक दयालु कबूतर उससे दोस्ती कर लेता है। कबूतर दूर दूर से अपनी चोंच में पानी लाता है। किसान ईंट पत्थर जोड़कर घर बनाता है। कई दिनों की मेहनत के बाद दोनों का सपना पूरा हो जाता है। एक रात किसान घर में चैन से सोता है। अचानक तेज गरज के साथ बिजली गिरती है और घर आग में जल जाता है। किसान हमेशा के लिए सो जाता है। सुबह कबूतर जली राख के पास बैठकर रोता है। लेकिन कहानी देखने वाले फिर भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते।